لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الأطيبين الطيبين الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في الذكر الكريم: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. أرباب عذاب، آج رونے کے لیے یہی کافی ہے کہ یہ شام غریبہ مظلوم کربلا کی شہادت کے بعد عزاداروں، بیویاں پریشان ہیں، مضطرب ہیں کہ اچانک ذوالجناح در خیمہ پہ آ کے کھڑا ہوا. اپنا سر خون مظلوم کربلا سے آغشتہ کیے ہوئے اور فریاد و فغاں کرنا شروع کرتا ہے. کتابوں میں ملتا ہے کہ تمام بیبیوں نے ذوالجناح کو حلقے میں لے لیا اور ہر بیبی اپنے اپنے انداز میں ذوالجناح سے لپٹ لپٹ کے بین کر رہی تھی، فریاد و فغاں کر رہی تھی، مگر حسین کے سینے پہ سونے والی سکینہ ان کے بین کا انداز بالکل مختلف تھا. یا جواد ابی هل سقیا ابی ام قتل عطشانا، اے میرے بابا کے گھوڑے، میں تجھ سے اپنے بابا کی خیریت نہیں پوچھتی، تیری ڈھلی ہوئی زین بتا رہی ہے میرا بابا مارا گیا، تیری پیشانی پہ لگا ہوا خون بتا رہا ہے سکینہ اب یتیم ہو گئی. اے میرے بابا کے گھوڑے، بس اتنا بتا دے کہ دم آخر میرے پیاسے بابا کو پانی ملا یا ظالموں نے پیاسا ذبح کر ڈالا. جزاکم ربکم خیر الجزا. ابھی بیبیاں اچھی طرح سے مظلوم کربلا پہ گریہ زاری بھی نہ کر پائی تھیں کہ اچانک فضا نے آ کے خبر دی، شہزادی بڑا غضب ہو گیا، کہا فضا میرا اکبر مارا گیا، اب اس سے بڑا غضب کیا ہوگا؟ میرے قاسم کا لاشا پامال ہو گیا، اب اس سے بڑا غضب کیا ہوگا؟ میرے بھیا عباس کے شانے قلم ہو گئے، اب اس سے بڑا غضب کیا ہوگا؟ میرے ماجائے حسین کا سر نیزے پہ چڑھا دیا گیا، اب اس سے بڑا غضب کیا ہوگا؟ کہا بی بی، لاش حسین پر گھوڑے دوڑانے کی تیاریاں ہو رہی ہیں. ارباب عذاب، یہ وہ مصیبت ہے جس میں شہید کربلا حسین مظلوم اپنی مثال آپ. جب عمر سعد نے حکم دیا کہ لاشہائے شہداء پہ گھوڑے دوڑائے جائیں، تو جس شہید کا کہیں دور سے بھی کوئی رشتہ دار کربلا میں موجود تھا، اس کے قبیلے والے برہنہ تلواریں لے کے آ کے کھڑے ہو گئے. اے عمر سعد، تیرے کہنے پہ ہم نے اپنے قبیلے کے سردار کو مار ڈالا، حبیب کو مار ڈالا، مسلم ابن اوسجا کو مار ڈالا، بریر کو مار ڈالا، زہیر کو مار ڈالا، مگر لاش پہ گھوڑا نہ دوڑنے دیں گے، اس لیے کہ اگر کسی کی لاش پہ گھوڑا دوڑا دیا جاتا ہے تو نسلوں کے لیے باعث ذلت ہوتا ہے. ساری لاشیں ایک ایک کر کے ہٹا لی گئیں، مگر ہائے، ایک لاشا تھا، نبی کے نواسے کا لاشا، فاطمہ کے راج دلارے کا لاشا.
अली के बेटे का लाशा जो जमीन गर्म पे पड़ा हुआ था, घोड़े दौड़ रहे थे, कोई ना था जो उन जालिमों से कहता अरे किसकी लाश पे घोड़े दौड़ा रहे हो, ये तो तुम्हारे नबी के नवासे का लाशा है, ये तो सरदारे जवाना ने जन्नत का लाशा है। बस एक बहन थी जो अपने आप को घोड़सवारों के सामने पेश किए दे रही थी, ए घोड़सवारों अगर पामाल करना है जैनब को पामाल कर दो, ये तो शहीद राह खुदा का लाशा है, तीन शबो रोज के भूखे और प्यासे का। जज़ाकुम रब्बुकुम खैर। लोग कहते हैं कब तक रोइएगा, 1400 साल गुजर गए अब रोना कम कर दीजिए। ए आज़ादारो, हम उनसे यही कहते हैं कि अगर करबला में वो होता जो रस्म दुनिया है तो शायद हमारे आंसुओं में कुछ कमी हो जाती। आज़ादारो, जब कभी भी जंग होती है और मर्द कत्ल कर दिए जाते हैं तो आमतौर से बेखता बच्चों और बेगुनाह औरतों के ऊपर ज्यादतियां नहीं की जाती, उनके घरों को नहीं जलाया जाता, बल्कि रस्म दुनिया ये है कि जो बाजमानदगान होते हैं उनको दिलासा दिया जाता है, तसल्ली दी जाती है, तशफी दी जाती है, दुनिया को दिखाने के लिए सही मगर ये बर्ताव बरता जाता है। मगर हाय करबला का मैदान, लोग आए हुसैन के घर में आए, हुसैन के खैमे में आए, मगर ताजियत देने के लिए नहीं आए, दिलासा देने के लिए नहीं आए, बच्चों को तमाचे मारने के लिए आए, खैमों को जलाने के लिए आए। हाँ अरबाब अजाब, अब जो खैमों में लूट मची, एक खैमे से दूसरे खैमे में बीबियां जा रही हैं, अशकिया एक खैमे में जाते हैं, खैमे में जो कुछ है लूट लेते हैं, मालो असबाब छीन लेते हैं, बीबियां तड़प तड़प के फरियाद करती हैं कि अरे हम नबी जादियां हैं, जो कुछ हमारे पास है हम खुद तुम्हें दे देंगे, मगर खबरदार हमें हाथ न लगाना। मगर इतने जालिम थे कि नन्ने नन्ने बच्चों के कानों से गोशवारे छीन रहे हैं, बीबियां कह रही हैं कि हम गोशवारे उतार के दे देंगे, मगर इतनी फुर्सत कहां कि कहीं ऐसा ना हो कि दूसरे लूट में आगे निकल जाएं, लिहाजा नन्ने नन्ने बच्चों के गोशवारों से छीन रहे हैं, नन्ने नन्ने बच्चों के कानों से गोशवारे छीने जा रहे हैं, कानों की लवें फट रही हैं, बच्चे तड़प रहे हैं, फरियादें कर रहे हैं, एक खैमे में गए लूट लिया सब कुछ, खैमे को जला दिया, बीबियां भागी हुई, बच्चे सहमे हुए दूसरे खैमे में पहुंचे, वहां भी जाके लूटा, खैमे को जला दिया, एक खैमे के बाद दूसरा खैमा, दूसरे के बाद तीसरा खैमा, जब तमाम खैमे जल गए बस एक खैमा बचा तो जैनब सैयद सज्जाद के करीब आई, शाना हिलाया, ए मेरे लाल सैयद सज्जाद तुम इमाम वक्त हो, ये बताओ कि सारे खैमे जल गए हैं बस यही एक खैमा बचा हुआ है, हम जल के मर जाएं या खैमों से बाहर निकले। अरबाब अज़ा, सैयद सज्जाद 35 बरस तक क्यों लम्हा लम्हा एक एक सेकंड हुसैन को याद करके न रोएं, क्यों करबला को याद करके न तड़पें? अरे अपनी इमामत का पहला हुक्म जो दे रहे, ए फूफी अम्मा अरे जान का बचाना वाजिब है, खैमों से बाहर निकलिए, उस खैमे में भी आग लगा दी गई, मुकद्दरात इस्मत तहारत जिनका साया भी चश्मे फलक ने न देखा था, बेमखनो चादर घर में से बाहर निकल रही। जज़ाकुम रब्बुकुम खैरल जज़ा। हाँ अरबाब अज़ा, रावी कहता है कि मैं उस मंजर को कभी नहीं भुला सकता, मैं उस मंजर को कभी नहीं भुला सकता कि खैमे में आग लगी हुई थी, अली की शेर दिल बीटी कभी खैमे के अंदर जाती थी कभी बाहर आ जाती थी, कभी अंदर जाती थी कभी बाहर आ जाती थी। मैंने पूछा बीबी आपका कोई कीमती सामान खैमे के अंदर रह गया है? तड़प के कहा अरे कैसी बात करता है, मेरे भैया हुसैन की अमानत वक्त का इमाम खैमे के अंदर मौजूद है। और फिर रावी कहता है मैं वो मंजर कभी नहीं भूल सकता कि जलते हुए खैमे में अली की बहादुर बेटी दाखिल हुई और अपनी पुश्त पर बीमार इमाम सैयद सज्जाद को लादकर खैमे से बरामद हुई। हाँ अरबाब अज़ा, अब करबला के मैदान में शाम हो गई, करबला के मैदान में शाम हो गई, ये कौन सी शाम है? यतीमों की शाम है, बेवाओं की शाम है, कोक जली माओं की शाम है, मजलूमों की शाम है, बेकसों की शाम है, भूखों की शाम है, प्यासों की शाम है। आ गई शाम गरीबा, लुट गया जहरा का घर,
आ गई शामें गरीबा, लुट गया जहरा का घर, रो रहा हूं आज मैं अपना भरा घर देखकर। आजादार शामें गरीबा में अपने बच्चों को देखता है, अपने भरे घर को देखता है, अपने सजे सजाए कमरे को देखता है, बेसाख्ता आंखों में आंसू आ जाता है। आ गई शामें गरीबा, लुट गया जहरा का घर, रो रहा हूं आज मैं अपना भरा घर देखकर। हाँ अरबाब अजाब, बस एक मंजिल और जहमत तमाम। शामें गरीबा का सन्नाटा जब चारों तरफ छा गया, अरबाब अज़ा जिंदगी की ये पहली शाम आई है कि जब बनी हाशिम का चांद नहीं है। जिंदगी की ये पहली शाम आई है जब हम शक्ल मुस्तफा अकबर नहीं है। जिंदगी की ये पहली शाम आई है जब हसन की निशानी कासिम नहीं है। जिंदगी की ये पहली शाम आई है जब आका हुसैन नहीं है। जब चारों तरफ सन्नाटा छा गया, ज़ैनबे उलिया मकाम खैमों पे जली हुई, खैमों की जली हुई राख पे बैठे हुए बच्चों को गिनना शुरू करती है कि कहीं ऐसा ना हो कि जब खैमों में हमला हुआ था, भगदड़ मची थी, तो कुछ बच्चे दुश्मनों के नरगे में चले गए हो। तमाम बच्चे नजर आए, तमाम बच्चे मौजूद थे, मगर हुसैन के सीने पे सोने वाली सकीना मौजूद न थी। ज़ैनबे उलिया मकाम सकीना को ढूंढती हुई, सकीना को तलाश करती हुई मख्तल में चली आई। कहां हो मेरी लाल सकीना, कहां हो मेरी लाल सकीना, कहीं से कोई सुराग न मिला। एक नशेब से रोने की आवाज आई। ज़ैनबे उलिया मकाम जब उस नशेब में पहुंची तो क्या देखा कि सकीना है जो एक लाशे बेसर से लिपटी हुई बैन कर रही है। ज़ैनब करीब पहुंची, शाना हिलाया, ए मेरी लाल सकीना, अरे ये किसका लाशा है? क्या फूफी अम्मा, ये मेरे बाबा हुसैन का लाशा है। का ए मेरी लाल सकीना, तुमने लाश को पहचाना कैसे? अरे लाश को पहचानने के तो दो ही तरीके होते हैं, या जिस्म पे सर मौजूद हो या जिस्म पे लिबास मौजूद हो। मगर हाय इस लाशे के तन पे ना सर मौजूद है ना जिस्म पे लिबास मौजूद है। सकीना ने तड़प के कहा, ए फूफी अम्मा, जब शाम गरीबा के सन्नाटे में बाबा की याद ने तड़पाया, मैं मख्तल में चली आई, चारों तरफ टहलती जाती थी, चारों तरफ फिरती जाती थी, हाय बाबा कह के बुलाती जाती थी कि इस नशेब से आवाज आई, इस कटी हुई गर्दन से आवाज आई, या बुनैया इलैया इलैया, ए मेरी लाल सकीना आ जा, मेरे सीने से लग जा, अभी तेरा बाबा इस दुनिया में मौजूद।